अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब हैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, हैरियत से रखे। और फ्रेंड्स, आज मैं आपसे चिकन बारबेक्यू की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। उम्मीद करती हूँ आपको ये पसंद आएगी। तो चलें स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, मैंने बारबेक्यू के लिए जो चिकन के पीसेस करवाए थे ना, बोनलेस उस तरह करवाए हैं। तो बोनलेस तो नहीं, लेकिन बोन्स वाले हमारे यहाँ पे लाइक करते हैं, तो इसलिए मैंने बोन्स वाले लिए हैं। आप जिस तरह आपको बोन्स के बगैर लेने हैं उस तरह कर लें। तो ये योगर्ट मैंने इसमें डाला है, 1 कप योगर्ट है। और तकरीबन ये जिंजर गार्लिक का पेस्ट 2 टेबल स्पून जिंजर गार्लिक का पेस्ट। और ये जो मैंने मसाले लिए हैं, नमक है 1 टेबल स्पून, गरम मसाला 2 टेबल स्पून, और चिली फ्लेक्स जो कुटी हुई मिर्च है वो तकरीबन 2 टेबल स्पून, हल्दी 1/2 टी स्पून, और सुरख मिर्च ली है 1 टेबल स्पून। ये सारे हम डाल के इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। थोड़ा सा ऑयल भी मैं शामिल कर लूँगी, अगर आप चाहें तो बाद में भी उसके ऊपर ब्रश के साथ कर सकते हैं। तो ऐसे मैं थोड़ा सा तकरीबन 1 या 2 टेबल स्पून ऑयल डाल के अच्छे से मिक्स करूँगी। और हमने ये मिक्स करके ओवरनाइट के लिए मैरिनेट करके रख देना है। तो नेक्स्ट डे हम फिर बारबेक्यू जब करना हो, जैसे आप फ्रीज़ करके भी रख सकते हैं, तो मैं इसे मैरिनेट करके ओवरनाइट के लिए रख दूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, 2 टेबल स्पून मैंने तंदूरी मसाला लिया है, जो रोस्ट को हम मैरिनेट के लिए हम लगाते हैं, कलर के लिए तंदूरी मसाला है ये। बस कलर ये हमें इसके ये चाहिए। और येलो फूड कलर भी मैं डालूँगी। येलो फूड कलर भी, उससे फिर काफ़ी अच्छा कलर आता है। तकरीबन 1/2 टी स्पून मैं फूड कलर डालूँगी, क्योंकि उसका काफ़ी होता है ना तेज़ कलर। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं येलो फूड कलर तकरीबन 1/2 टी स्पून डाल रही हूँ। तो इससे अच्छा, काफ़ी अच्छा कलर आता है। वैसे तो मैंने तंदूरी मसाला डाला है, तो ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, अगर नहीं डालना तो ना डालें। अगर आपके पास तंदूरी मसाला नहीं है ना, तो अगर वो नहीं तो आप फूड कलर डाल लें इस तरह। फ्रेंड्स, मैंने सारे मसाले अच्छे से इनको मिक्स कर दिया है। अब मैं ओवरनाइट के लिए इसे रख दूँगी, तो फिर नेक्स्ट डे हम बारबेक्यू करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ऐसे लगाने हैं सीख पे। मैंने बोन्स वाले बनवाए हैं, और आप बोनलेस भी कर सकते हैं। तो हमें ऐसे पसंद है बोन्स वाले, तो हमने बोन्स वाले कराए हैं। आप अगर बोन्स भी रखाना चाहे तो ज़्यादा मज़े के होते हैं। तो अगर बोनलेस करवाने हैं, आपकी मर्ज़ी। ये देखें, अब हम इसे बारबेक्यू करेंगे। देखें फ्रेंड्स, हमने चिकन बारबेक्यू की रेसिपी रेडी कर ली है। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आएगी, और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। आपके कमेंट्स पढ़ के मुझे बहुत अच्छा लगता है, तो फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। और जो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, और आइकॉन पे प्रेस ज़रूर कीजिएगा, बेल पे, ताकि आपको मेरे आने वाले हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। और अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।